तो राम राम सभी भाइयों को। तो दोस्तों आज हमारे 343 दिन पूरे हो गए हैं ट्री प्लांटेशन 365 डे चैलेंज के। और दोस्तों हम रोज़ पेड़ लगा रहे हैं ताकि हमारा फ्यूचर अच्छा हो, हरा भरा हो, पोल्यूशन फ्री हो और इस गर्मी से हमें धीरे धीरे करके राहत मिल पाए, इसलिए हम रोज़ पेड़ लगा रहे हैं। अब इस पेड़ लगाने की मुहिम में हम 343 दिन तक पहुंच चुके हैं। अब लगभग 20 से 22 दिन हमारे रह चुके हैं हमारा टारगेट पूरा होने में। और जो हमारा 1000 पेड़ का टारगेट है उसे हम ज़रूर पूरा करेंगे, चाहे उसमें हमें और ये चैलेंज के बाद भी हमें रोज़ पेड़ लगाने पड़े। जब तक वो 1000 पेड़ नहीं पूरे होंगे जब तक हम पेड़ लगाते रहेंगे। तो दोस्तों अभी हम लगभग 750 पेड़ के करीब पहुंच चुके हैं, लगभग 225 के करीब पेड़ रहते हैं। तो हमें बीच बीच में थोड़े ज़्यादा पेड़ लगाने पड़ेंगे, कहीं 5 कहीं 10 ऐसे पेड़ लगाने पड़ेंगे, तभी हम टारगेट के नज़दीक आ पाएंगे हमारे चैलेंज में। और दोस्तों बात ये होती है कि कई लोग ये कमेंट करते हैं, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया कि कई लोग कमेंट करते हैं कि ये चैलेंज पूरा होने के बाद इन पेड़ पौधों की ज़िम्मेदारी कौन लेगा। तो देखिए, जितने भी हमारे आसपास के पार्क्स हैं, जैसे मैं नॉर्थ वेस्ट दिल्ली में रहता हूँ, तो जितने भी हमने यहाँ पर पेड़ पौधे लगाए हैं उनकी ज़िम्मेदारी ज़रूर हम लेंगे। लेकिन जितने लोगों ने हमें बुलाया पेड़ लगाने के लिए, जिन जिन के नाम से हमने वहाँ पर जाकर पेड़ पौधे लगाए हैं, तो वो पेड़ पौधों की ज़िम्मेदारी उनकी रहेगी। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ और मैं ज़िम्मेदारी देकर आता हूँ और वो अपनी ज़िम्मेदारी बखूबी निभा रहे हैं लोग। क्योंकि मैं बार बार जाता रहता हूँ दूसरे एरियाज़ में, या उन्हीं पार्क्स में दोबारा जाता हूँ जहाँ पर लोगों ने मुझे पेड़ लगाने के लिए बुलाया था। तो वहाँ वो अपनी ज़िम्मेदारी को बखूबी लोग निभा रहे हैं। कई भाई हैं हमारे जिन्होंने हमारे साथ पेड़ लगाए हैं, तो उस चीज़ की ज़िम्मेदारी हमारी रहेगी। दोस्तों हम अपने पेड़ पौधों को कुछ नहीं होने देंगे जब तक ये इनको साल 1.5 साल ना बीत जाए, ताकि ये थोड़ा अपने आप ग्रो जब ये करने लग जाएंगे, जब ये थोड़े बड़े हो जाएंगे पेड़ पौधे हमारे, तो उसके बाद इनको हमारी ज़रूरत नहीं रहेगी। उसके बाद ये अपने आप मौसम के हिसाब से चेंजेस इनमें आते रहेंगे, धीरे धीरे करके बड़े होते रहेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, आपका सपोर्ट दिखाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम रोज़ पेड़ लगा रहे हैं, आप ऐसे सपोर्ट करते रहें, हम रोज़ पेड़ लगाते रहेंगे। थैंक यू। Dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient